तेज। अब हैंडल आवाज़ नहीं करेगा टक टक की। ये देखिए कौन ढीला है इसका, ऊपर वाला। अब इसमें क्या करना है, रेती की सहायता से इसमें टक लगाएंगे इस तरह से। ऊपर वाली कौन ढीली हो जाती है तो ब्रेक मारने पर ब्रेकर पर कट कट की आवाज़ आती है। इसी वजह से कॉन्सेट बदलना पड़ता है। कॉन्सेट नया डालने के बाद भी आवाज़ आती रहती है। ये देखिए मेरे दोस्तों, यहाँ पर कौन टाइट हो गई। इस तरह ठोकनी पड़ेगी। अब हमारा हैंडल कट कट की आवाज़ नहीं करेगा। वीडियो को लाइक शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। थैंक यू।